मियाँ कैटल फार्म की कलेक्शन आपको दिखाते हैं 2024 की। माशाल्लाह बड़े बड़े प्यारे प्यारे बछड़े माशाल्लाह आए हुए हैं इनके पास। ये आपको मैं दिखा देता हूँ डिटेल जो जो इनके पास बछड़े खड़े हुए हैं। ये देखें प्योर गुलाबी में जी माशाल्लाह, गुलाबी में है और हल्की सी ये देखें माशाल्लाह फेस ब्यूटी इनकी देखें, ब्लैकिश में निशान है ब्लैक कलर में। ये देखें ये दूसरा दाना आ गया, तीसरा दाना ये खड़ा हुआ है। मसल्स वगैरह इनके देख लें, नुमाया नज़र आ रहे हैं। बहुत अच्छी पलाइयाँ, नाप जल्द बहुत अच्छी है जी माशाल्लाह। ये इनकी माशाल्लाह पलाइयाँ चेक कर लें आप, ज़बरदस्त हैं। और गुलाइयाँ पीछे से देखें माशाल्लाह, ये देखें। और फट्टे वगैरह भी इनके चेक करा दूँ ऊपर से मैं, ये देखें जी। ये साथ आगे लेके चलूँ आपको, ये भी दिखाऊँ एक और। ये देखें जी माशाल्लाह। और एक सामने देखें जी, काफ़ी लंबाई में है और लेंथी है माशाल्लाह जी, हैवी वेट में है। जी मज़ीद आगे लेके चलूँ, इसकी बैग भी आपको दिखा दूँ। ये मेरी हाइट से भी ज़्यादा ऊपर का भाई ये जानवर, ये देखें पट्टा वगैरह इसका चेक कर लें आप माशाल्लाह। और काफ़ी लंबाई चौड़ाई और हड पैर माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त। मुझे थोड़ा सा पीछे होना पड़ रहा है, कैमरा मेरा देखें आप। बहुत बड़ा जानवर है माशाल्लाह। ये मियाँ कैटल फार्म पे खड़ा हुआ है। ये देखें गुलाइयाँ पीछे से आपको दिखा दूँ माशाल्लाह, पुट्ठे चेक करें इनकी। ये देखें गुलाइयाँ बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त गुलाइयाँ हुई हुई हैं जनाब इनकी। मियाँ कैटल फार्म नाप के चेक कर लें इसकी। आगे चलते हैं मज़ीद, आपको इनके पास जो जानवर खड़े हुए हैं आपको दिखाते जी। 1.5 करोड़ रुपया भाई डिमांड कर रहे हैं मियाँ कैटल फार्म। ये आपको ऊपर से दिखा भी दूँ मैं, ये मियाँ कैटल फार्म, ये भाई देख लें। और जानवर भी अच्छे हैं इनके पास, ये देखें जी। ये आपको दिखा दूँ ले जी, ये भी जानवर देख लें माशाल्लाह जी। एक ये खड़ा हुआ है और आगे ये पांडा में आ गया भाई। कलर इसका देख लें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त। ये गुलाइयाँ आपको दिखाऊं ज़रा भाई, पहले पीछे से मैं गुलाइयाँ चेक करें। और ये देखें जी कलर स्कीम इसकी पांडा में है जी, ये भी वाइट एंड ब्लैक माशाल्लाह। ले जी ये देखें जी, एक ये साहिवाल में माशाल्लाह, ये भी वेट में है, खड़ी सलामी में है। और नाप जादर इसकी चेक कर लें माशाल्लाह। ये देखें जी माशाल्लाह। और मस्तियाँ कर रहे हैं खूब जी, खेल रहे हैं। और बैक से भी आपको दिखाऊंगी इसकी गुलाइयाँ माशाल्लाह। इसका फट्टा वगैरह दिखा दूँ आपको। ये देखें जी पूरा हाथ यार, पता लगता है कोई चीज़ है माशाल्लाह। क्या पलाइयाँ इसकी भाई माशाल्लाह जी माशाल्लाह। लेनी कुछ यहाँ पे खड़े हुए हैं जी, निशानों में देख लें जी, अबलग में है। और आइस देख लें इसकी माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी आइस। एक ये खड़ा हुआ है और आगे एक ये खड़ा हुआ है, ये देखें जी अबलग निशानों में है जी। और बहुत ही खूबसूरत प्रिंट है जी। ये आप देख लें, ये भी मियाँ कैटल फार्म पे ही खड़ा हुआ है जी। रेट तो आप इनके आपको पता ही है भाई, हैवी रेट है मियाँ कैटल फार्म। और चीज़ें भी माशाल्लाह अच्छी हैं इनकी, नो डाउट चीज़ें क्वालिटी वाइज हैं भाई इनकी। और एक ये ब्लैक चीने में दिखा दूँ आपको, ये खड़ा हुआ है जी, ये देखें। और इसकी भी बैक आपको दिखा दूँ, ये भी माशाल्लाह लेंथी है माशाल्लाह काफ़ी। और गुलाइयाँ वगैरह इसकी देख लें आप, ज़बरदस्त हैं जी। ये देखें जी माशाल्लाह। ये इसका फेस भी दिखाऊँ, खाना शाना भाई चारा खा रहा है, ये देखें। और एक ये साहिवाल में आ गया, ये देखें। ये जी थोड़ी ही ना मस्तियाँ वगैरह कर रहे हैं और माशाल्लाह वेट में है जी। ये भी आपको दिखा दूँ, बैक से भी इसको दिखाऊँ आपको, साइड से दिखा दूँ। ये देखें जी माशाल्लाह। ये देखें भाई मस्तियाँ कर रहा फुल। ये जी इस वाले का 1 करोड़ 37 लाख भाई मांग रहे हैं। और भाई आप लोग भी बताएं ये क्या चीज़ है यार। ये बैक से भी आप देख लें और ऊपर से आपको दिखा दूँ मैं, ये देखें
1.5 करोड़ डिमांड है और 1.37 का भाई कह रहा है जी हम दे देंगे आपको। इसमें क्या खासियत है यार, आप लोग भी बताएं क्या है इसमें भाई, क्या ऐसा है। ये देखें, ये देखें फेस ब्यूटी आपको दिखा दूं मैं, आंखों पे निशान है, कानों पे, और ये हल्का सा सर पे भी निशान है ब्राउन कलर में। ये देख लें आप, ये सारा व्यू आपको दिखा दूं मैं। ये सारे जानवर ये मियाँ कैटल फार्म पे खड़े हुए हैं, ये देखें दूर तक, ये देखें। ये भाई ये खोल के लेके आ रहे हैं, नाप ज़्यादा इसकी चेक कर लें माशाल्लाह, और देखते हैं जिसकी की बातचीत होती है। तो ये देखें नहीं, चला फरा के भाई दिखा रहे हैं जिसको बछड़ा, आप चेक कर लें। ये देखें, ये थोड़ा पास करूं मैं, ये देखें ले आ भाई ले आ। ये देखें जी माशाल्लाह, नाप ज़्यादा अब इसकी आप देखिएगा। ये देखें ले जी, ये 4 दांत में है भाई, और 90 लाख रुपए भाई डिमांड कर रहे हैं इस वाले की। ये देखें, ये देखें ये देखें जी 90 लाख अब कस्टमर है भाई, 90 लाख बताया पहले इन्होंने, 1 करोड़ 37 लाख बताया। ये पता नहीं भाई सही बताया था कि नहीं बताया था। अब 90 लाख डिमांड कर रहे हैं भाई, ये कस्टमर एक आया हमारा, उसको बता रहे हैं जी 90 लाख डिमांड। ये देखें ये सामने वाले की, ये और काफ़ी हैवी में भाई ये माशाल्लाह, जैसे बॉडी बिल्डर नहीं होते भाई, ये चीज़ है वो। ये देखें ये जी भाई कस्टमर ने रेट सुना और भाई चला गया। इस वाले की बातचीत हो रही थी, रेट कानों में बताए गए हैं, कोई कन्फर्म नहीं हुआ रेट क्या था इसका। ये वाले अब ये खोल के भाई लेके आ रहा है। ये देखें जिसकी शायद बातचीत हो, एक ये वाला है और भाई एक ये आ गया, ये दोनों को खोल के भाई ले आया। ये देखें ले जी, ये भाई ने भी रेट सुना और भाई निकलते बने भाई। मियाँ कैटल फार्म के रेट भी हैं और भाई माल भी अच्छा है इनके पास भाई, नो डाउट माल भी है भाई और पैसे भी बहुत हैं। ये देखें एक ये है जी, ये देखें खुलाइयाँ देख लें भाई, बड़ी ज़बरदस्त है इनकी मियाँ कैटल फार्म। जी मियाँ कैटल फार्म ने मेला सजा दिया है कुर्बानी 2024 के लिए, और बड़े अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे जानवर ले आए हैं मियाँ कैटल फार्म पे, और जानवर तो बहुत अच्छे खूबसूरत हैं सारे, और रेट भी आप लोगों के सामने है भाई। रेट कैसे हैं आप लोगों ने बताना भाई, इतने रेट क्यों हैं भाई, इतने रेट क्यों हैं, और कितने तक ये जानवर होने चाहिए। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। जाते रहिएगा, मोहम्मद तारिक, अस्सलाम वालेकुम।